जो के 1875 फुट की उंडाई निरीक्षण करवा गैला एसपी कलेक्टर सहित ना उच्च अधिकारियों घटनास्थल उपस्थित छे युदना धोरणे रेस्क्यू ऑपरेशन हाथ धरवामा आव्यु छे हमारे साथे जोडाई गया छे संवाददाता नवीन नवीन विजिलेंस की टीम और उच्च अधिकारी जो वहां पर मौजूद है क्या जानकारी प्राप्त हो रही है देखिए रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार चल रहा है कल रात को साढ़े सात बजे के बाद जब दुर्घटना हुई थी और जो लिफ्ट का रस्सा टूट गया था उसके बाद जो लोग फंसे थे अठारह सौ पिचहत्तर फीट की गहराई में फंसे हुए थे वहां से रात भर से रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा था रात को भी टीमें वहाँ भेजी गई थी पहले डॉक्टरों की टीम भेजी गई थी कुछ टेक्निकल इंजीनियर उनकी टीम भेजी गई थी रात को तीन बजे एसडीआरएफ की टीम भी आई थी जो स्टेट के एसडीआरएफ है उसकी टीम आई थी उसके बाद एक जिंक की रेस्क्यू टीम है वो भी आई थी लगातार और सात बजे जब पहली सफलता मिली थी तीन लोगों को बाहर लाया गया था उनकी स्थिति कुछ ज्यादा खराब थी ज्यादा उन्हें चोटें लगी थी तो उन्हें तत्काल जयपुर रवाना कर दिया गया था उसके बाद दो घंटे का समय लगा दूसरी जो बार फिर जो गेट खोला और पांच लोगों को फिर बाहर लाया गया उन्हें भी हालांकि जयपुर रवाना किया गया है मगर बताया जा रहा है कि उनकी स्थिति शायद इतनी गंभीर नहीं है अब तीसरी बार गाड़ी फिर अंदर गई है अभी छः लोग और वहाँ पर फंसे हुए हैं जिन्हें लाया जाना है रेस्क्यू की टीम वहाँ मौजूद है जो हमारे अधिकारियों से बात हुई है बता रहे हैं कि अब स्थिति ऐसी चिंताजनक नहीं है जो ज्यादा अग... जिन्हें चोटें लगी थी उन्हें पहले ही पहुंचा दिया गया था और जिन्हें बाद में लाया जा रहा है वो कुछ बेहतर स्थिति में है तो संभावना जताई जा रही है कि जब अंतिम ट्रिप है उसके अंदर बाकी छः लोगों को भी एक साथ लाया जा सकता है जी और ज्यादा और कोई अपडेट मिले हैं क्यों ये दुर्घटना जो हुई है उसके पीछे क्या वजह थी कैसे दुर्घटना हुई क्या मानव क्षति इसमें शामिल है या फिर सिर्फ टेक्निकल एरर को जिम्मेदार बताया जा रहा है देखिए जो बताया गया है कि रस्सी टूटने के कारण यह हादसा हुआ था यह प्रारंभिक तौर पर सूचना है हालांकि यहाँ का केसीसी का भी प्रोसीजर है पूरा खदान की सेफ्टी को लेकर कि किस तरह से वो हर हादसे की जांच होती है छोटा बड़ा कोई भी होता है या तो बड़ा हादसा है तो इसकी भी पूरी जांच होगी तो स्थानीय विधायक के धर्मपाल गुर्जर उन्होंने भी इस बात की मांग की है कि इस तो हादसे की जांच होनी चाहिए कि इसमें किसकी लापरवाही रही है और जो रेस्क्यू करने के अंदर कुछ संसाधनों का अभाव उन्होंने बताया था कि कुछ संसाधनों की कमी थी तो उसकी भी जांच होनी चाहिए कि संसाधनों की कमी क्यों थी ताकि अगली बार कभी ऐसी स्थिति आए तो कम से कम रेस्क्यू के काम में संसाधनों की कमी महसूस नहीं हो जी धन्यवाद जानकारी देने के लिए तो अत्यारे आज दुर्घटना घटी है दुर्घटना ने लेने रेस्क्यू ऑपरेशन जे યુદ્ધના ધોરણે ચાલી રહ્યું છે જો કે એ પણ જાણકારી મળી છે કે કેટલાક સંસાધનોની તંગી હોવાને કારણે આ રેસ્ક્યુ ઓપરેશન આટલી વાર લાગી કારણ કે ગઈકાલે રાત્રિ દરમિયાન આ દુર્ઘટના ઘટી હતી લગભગ આઠથી નવ વાગ્યા વચ્ચે અને ત્યારબાદ જ્યારે પહેલું રેસ્ક્યુ ઓપરેશન પાર પાડવામાં આવ્યું જેમાં ત્રણ લોકોને બચાવવામાં આવ્યા હતા અને ત્રણ લોકોને તાત્કાલિક ગંભીર સ્થિતિ હોવાથી જયપુર ખસેડાયા ત્યારબાદ બીજા પાંચ લોકોને પણ બચાવી લેવામાં આવ્યા છે હવે ત્રીજી વાર જે અંદર ફસાયેલા લોકો છે જે છ લોકો તેમને બચાવવા માટે રેસ્ક્યુ ટીમ રવાના થઈ છે આશા રાખવામાં આવી રહી છે કે છ એ છ જે ફસાયેલા છે તેમને પણ બહાર કાઢી લેવામાં આવશે